अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ मी रूबी मिर्ज़ा। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए चिकन फ्राइड राइस की रेसिपी लाई हूँ। ये एक स्पेशल किस्म के फ्राइड राइस हैं। चले मेरे साथ साथ चलें, देखते हैं इसमें स्पेशल क्या है। इससे पहले कि मैं अपनी रेसिपी स्टार्ट करूँ, प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलें अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। मैंने 2 कप चावल लेकर उन्हें भिगो दिया था और उन्हें बॉईल कर लिया था। ये देखें, ये तकरीबन कुक हैं। अब इसका नेक्स्ट प्रोसीजर क्या है? सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, इसमें तकरीबन हम 1/2 कप ऑयल डाल देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम क्या करेंगे, तकरीबन इसमें 1 चाय का चम्मच या 5 से 6 क्लोव्स हम गार्लिक के डालेंगे। ये चिकन है हमारा, मैंने 1/2 kg लिया था बोनलेस। जैसे ही इसमें थोड़ा सा ऐसे लाइट कलर आएगा, ये देखें कलर आ गया है इसमें हम अपना चिकन डालेंगे। एक 2 मिनट इसे भूनेंगे। चिकन का कलर चेंज हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें तकरीबन 1 खाने का चम्मच हम सोया सॉस डालेंगे, 1 से 1.5 खाने का चम्मच सिरका डालेंगे। मिक्स करें इसे, फ्लेम को स्लो कर देंगे, तकरीबन 5 से 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये देखें 5-10 मिनट हो गए हैं। चिकन हमारा तकरीबन गल गया है। ये आपको मैं तोड़ के दिखाऊं, ये देखिए। अब हम क्या करेंगे, इसमें नमक डालेंगे। तकरीबन 1 चाय का चम्मच मैंने अभी नमक डाला है। आधा चाय का चम्मच काली मिर्च, 1 चाय का चम्मच चिकन पाउडर। अगर चिकन पाउडर नहीं है तो कनौर का क्यूब्स भी ले सकते हैं। गाजर डालेंगे, ये तकरीबन 2 अदद गाजर हैं, 1 कप के करीब। गाजर को थोड़ा पहले इसलिए डाला है क्योंकि थोड़ी सी हार्ड होती है गाजर, कुक होने में थोड़ा टाइम लेती है। 1-2 मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें बाकी हम अपनी वेजिटेबल ऐड करेंगे। कैप्सिकम हो गई हमारी, बंद गोभी, 1 फूल लिया था बंद गोभी का, और 1 ही कैप्सिकम है हमारी। बस ये हमारी फ्राई हो गई हैं। ये देखें सब्जियां हमारी फ्राई हो गई हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसको एक साइड पर करेंगे और 2 अंडे ले लेंगे, वो इसमें डालेंगे, मिक्स करेंगे इसे। 1 पिंच नमक, मिक्स करेंगे। अब जो हमारी स्पेशल चीज़ है वो मैं आपको बताऊं, मैंने पाइनएप्पल लिया है, वो हम इसमें ऐड करेंगे। ये तकरीबन 1/2 कप है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है इसका फ्राइड राइस में। राइस ऐड करेंगे अपने, कुछ मटर ऐड करेंगे जो मैंने पहले ही बॉईल कर लिए थे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बस ये हमारी डिश रेडी हो गई है। फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। अब इसे डिश आउट करेंगे।
लें जी, हमारे चिकन स्पेशल फ्राइड राइस रेडी हैं। देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं देखने से ही, और खाने में तो कमाल ही है। पाइनएप्पल भी है इसमें, आप अपनी मर्ज़ी से सब्जियां और भी ऐड कर सकते हैं। इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।